इसमें मैं बात करना चाहूँगा, हमारे घरों में लोगों ने शौक़ से काफ़ी पौधे लगाए होते हैं। बाज़ का बाहर एक पूरा गार्डन बनाया होता है, या बाज़ का जिनके पास जगह नहीं होती उन्होंने अंदर कमरों के अंदर पौधे रखे होते हैं, फूल वाले पौधे होते हैं, दूसरे होते हैं। तो बहुत सारे लोगों को इनकी वजह से प्रॉब्लम होता है। अब इसमें मैं कुछ केसेस हमने देखे हैं, उसमें यही देखा है कि अगर प्रॉपर हम एज़मा को ट्रीट कर रहे हैं, प्रॉपर खांसी वगैरह की ट्रीट, उसको प्रॉपर इलाज कर रहे हैं, प्रॉपर मेडिसिन भी ले रहा है, उसका तरीका भी ठीक है, तो उसमें हम फिर ट्रिगर फैक्टर देखते हैं। तो बहुत सारे केसेस में जब सर्च किया गया तो ये एक वजह निकली। तो ये कैसे कर सकता है, इसमें ज़रा बात करते हैं। अब देखें, ये जो पौधे होते हैं इनके ऊपर जब स्पेशली इनके फूल निकलते हैं तो जो फ्लावर्स होते हैं उनके सेंटर में बिल्कुल छोटे छोटे बर्ड्स निकलते हैं और उनके ऊपर पोलन्स होते हैं। ये पोलन क्या करते हैं, आप इस तरह समझें कि एक सेक्सुअल ऑर्गन है पौधों के, आम लफ्ज़ों में अगर कहना चाहें आम आदमी को समझाने के लिए। तो ये जो पोलन है स्पेशली ये मेल जो पौधा होता है उसमें होते हैं, फीमेल में नहीं होते। तो ये क्या करते हैं, ये पोलन्स हवा में मिलते हैं और फिर वो हवा के ज़रिए से फीमेल में जाते हैं और फिर इनका एक प्रॉपर वो फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस होता है जो आगे चलता है। तो अब इसमें है कि किस तरह इसको आइडेंटिफाई किया जा सकता है। तो आपने ये देखना है कि अगर आपको पहले कभी प्रॉब्लम नहीं रहा खांसी का या सांस वगैरह का, और अभी खांसी आपको स्टार्ट हो गई है, तो आपने ये सर्च करना है कि आपके ऑफिस में या आपके घर में इस तरह के पौधे तो नहीं हैं जिनके ऊपर फूल हैं और उनके ऊपर ये इस तरह करके प्रॉपर पोलन्स हैं। अगर हैं तो आपने उससे अवॉइड करें। और अगर आपको प्रॉपर पहले अज़मा चल रहा है, खांसी वगैरह चल रही है और आप प्रॉपर इलाज भी करवा रहे हैं, उसके बावजूद कंट्रोल नहीं हो रहा, तो फिर तो आपने लाजमी घर से इनको निकालना है। अदरवाइज़ इससे आपको मसला ठीक नहीं होगा, फिर वो टाइम पास वाला होता है क्योंकि ट्रिगर फैक्टर मौजूद है। आप मेडिसिन लेंगे उससे कुछ फ़र्क पड़ेगा, दोबारा फिर शुरू हो जाएगा, तो उसमें फिर इनको निकालना ज़रूरी है। तीसरा इसमें हो सकती है कि बहुत सारे केसेस होते हैं वो जी नहीं निकाल सकते, कोई मजबूरी है बच्चों की वजह से या हस्बैंड नहीं चाहता, मसले मिसाल हमारे घरों में बहुत होते हैं। तो उसमें फिर ये किया जा सकता है कि आप एक तो ओपन फिज़ा में बिल्कुल रखें, छत के ऊपर रख लें। दूसरा ये किया जा सकता है क्रॉस वेंटिलेशन, कि उसमें अगर घर में एक तरफ एग्जॉस्ट लगा हुआ है तो बिल्कुल 180 के एंगल पे इस तरह के विंडो हो के उसमें से प्रॉपर एयर जो है वो आती रहे और उसमें धूप आती रहे, तो फिर भी काफ़ी हद तक चीज़ें डिफ्यूज़ हो जाती हैं। लेकिन अगर एज़मा कंट्रोल नहीं हो रहा तो फिर आप पौधे ख़त्म कर दें, तो ये आपके लिए बेहतर होगा। तो अगर समराइज़ किया जाए आखिर में, तो अगर आपको प्रॉपर एज़मा है और आप प्रॉपर मेडिसिन ले रहे हैं और टेक्निक भी ठीक है, तो आपने ट्रिगर फैक्टर देखने, और इनमें ये बहुत कॉमन है पौधों का, उसमें आपने ये कोशिश करनी है। और स्पेशली ये मार्च अप्रैल में बहुत ज़्यादा होते हैं जो ये पौधे हमारे फ्लावर्स वाले, और जो ग्रास पोलन्स होते हैं ये मई जून जुलाई ये 3 महीने में होते हैं। तो ये सारा सीज़न इनको होता है, उनमें ये छोटे छोटे होते हैं, हवा में मिल जाते हैं और उसकी वजह से गड़बड़ करते हैं। तो आपने कोशिश करनी है कि इससे परहेज़ करें। अगर फॉर एग्जांपल आपके घर में नहीं, किसी सराउंडिंग में है या आप इस तरह के इलाके में रहते हैं, तो फिर आपने ये कोशिश करनी है कि आप प्रॉपर मास्क यूज़ करें। स्पेशली इनका लेवल ज़्यादा होता है ज़ोर के बाद मगरब तक, ये जो दरमियानी एरिया है ना, तो इसमें आप कोशिश करें जब बाहर जाएँ तो प्रॉपर मास्क लगाएँ। स्पेशली कपड़े वाला मास्क इसमें बड़ा अच्छा काम करता है। और अगर आपको आंखों की एलर्जी होती है तो आप प्रॉपर सन ग्लासेस लगा लें, तो इस तरीके से आप काफ़ी हद तक बच सकते हैं। या अगर आपके बाहर लॉन में ये लगे हुए हैं और ग्रास लगी हुई है उसके पोलन हैं, तो आप कोशिश करें कि ज़ोहर के बाद मगरब के दरमियान में आप प्रॉपर विंडोज़ और वो बंद कर दें, क्योंकि इसमें इनकी बहुत ज़्यादा मिकदार होती है, बाकी औकात में कम होती है। तो इस तरीके से काफ़ी हद तक बचा जा सकता है। तो आपने कमेंट्स में ये बताना है कभी आपका एक्सपोजर हुआ है और उस वजह से आपको प्रॉब्लम हुआ है। इसके अलावा आप चाहते हैं किसी और टॉपिक पे वीडियो बनाई जाए तो आप नीचे लिखें कमेंट्स में, मैं कोशिश करूँगा कि आपको रिप्लाई करूँ। अल्लाह ताला आपको और आपके घर वालों को आमीन नासर। अल्लाह हाफ़िज़।